तो आपका वेलकम है मेरे फर्स्ट व्लॉग में। तो आज मैं आपको अपने पैरट दिखाऊंगा। ये देखिए कितना क्यूट पैरट है। जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर लें। मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है रेड किंग गेमिंग 32 और एक और है जिसका नाम है आई एम गेमर बॉय वाल्टी। तो आप उसको भी सब्सक्राइब कर लें। आपको लगा होगा कि मेरी आवाज़ ऐसी, असल में ना मुझे ना थोड़ी तबीयत ख़राब थी, इसलिए मेरी आवाज़ ऐसी हुई है। ये देखिए ये हमारे तोते कितने प्यारे हैं। वैसे ऑस्ट्रेलियन तोते हैं, पता नहीं ये मेल है या फिर फीमेल है दोनों, ये तो नहीं पता। गाइस ये वाला येलो वाला मुझे सबसे क्यूट लगता है, मेरा फेवरेट है। ये देखिए गाइस कितना क्यूट है, बोल भी रहे हैं गाइस। तो ये देखें चूचू नूनू कैसे हो ने कोई तक वो एक दफ़ा ना ये ना इस पर ना ये जो हैंगर सा ये जो येलो वाला इस पर ना बैठ के झूले ले रहा था जब ये पहली बार मेरे पास आया था। अब आप में से कौन चाहते हैं कि मैं जल्दी से फेस रिवील करूं? कमेंट में बताओ। अगर मेरे चैनल पे हो गए हैं, अगर मेरे चैनल पे हुए 20 सब्सक्राइबर तो मैं फेस रिवील कर दूंगा, वो भी अपना। कौन चाहता है जल्दी मुझे कमेंट्स में बताओ। यहाँ पर किसी मेरी एडिट वाली वीडियो पे कमेंट कर देना। समय मैं एडिट नहीं करता खुद की, मैं कॉपी करता हूँ, यानी कोलैब करता हूँ। यूज दिस साउंड पे क्लिक कर, मतलब नहीं वो जो एक नहीं होता रेमिक्स जो होता है, वहाँ पे क्लिक करके कोलैब आ जाएगा, तो फिर आप वहाँ से फिर कर सकते हैं। देखिए गाइस कितने प्यारे हैं ये। गाइस हमारे व्लॉग इतने एंड होते हैं, तो आज का व्लॉग आपको कैसे लगा लाइक सब्सक्राइब करके जाएगा। तो बस आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।